بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين أما بعد وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه وهو يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون متفق عليه. اس روایت کو نقل کرنے والے حضرت عبد الرحمن عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ ہے. نام عبداللہ ہے, ان کی کنیت ابو عبد الرحمن ہے, والد کا نام مسعود ہے اور ان کی والدہ کا نام ام عبد ہے. سن ہجری 32 کے اندر میں 7 سال سے زیادہ عمر پا کر اس دنیا سے رخصت ہوئے اور 848 روایت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں. یہ عبدالرحمن یا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ خود اپنے اسلام لانے کا واقعہ بیان کر رہے ہیں. فرماتے ہیں کہ میں مکہ کے اندر میں عقبہ ابن ابی معیط کا ان کے بھیڑ اور ان کے بکرے وغیرہ میں لے کر چرانے کے لیے جنگل جایا کرتا تھا. ایک مرتبہ میں ان کی بکریاں لے کر جا رہا تھا اور چرا رہا تھا, میں نے دور سے دیکھا کہ دو آدمی آ رہے ہیں. جب وہ میرے قریب پہنچے, میرا نام پوچھا اور پھر مجھے کہنے لگے کہ آپ کے پاس کوئی ایسی بکری ہے جو دودھ دیتی ہو؟ فرمایا ہاں. فرمایا ہم پیاسے ہیں. فرمایا آپ ہمیں دودھ پیش کیجئے, ہمیں بکری پیش کیجئے. فرمایا یہ تو امانت ہے, میں نہیں دے سکتا. فرمایا کوئی ایسی بکری ہے جس کے بچے نہ ہو اور وہ دودھ نہ دیتی ہو؟ فرمایا ہاں ہے. فرمایا اس کو لے آؤ. تو یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس بکری کو لے آئے جو بالکل دودھ نہیں دیتی تھی. حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, صدیق اکبر رضی اللہ عنہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام دونوں تھے, تو صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے ان سے فرمایا تھا, فرمایا میرے پاس تو ایسی کوئی بکری نہیں ہے جو دودھ دیتی ہو, ساری امانت ہے. فرمایا ایسی بکری لے آؤ جو دودھ نہ دیتی ہو. جب اس کو لے کر آئے تو حضور پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھ کو اس کے تھن کے اوپر پھیرا تو اس نے دودھ دیا, اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اور حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوب سیر ہو کر پیا, اور عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے بھی نکال کر ان کو بھی دے دیا. جب یہ معجزہ انہوں نے دیکھا تو اسی وقت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر لیا. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ ابتدائی اسلام میں مسلمانوں جو مسلمان ہوئے تھے ان میں ان کا شمار ہوتا ہے. خود فرماتے ہیں کہ 6 نمبر پر میں نے اسلام قبول کیا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہم شیرہ اور آپ کی بہن حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی بہن اور ان کے شوہر حضرت زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں یہ اسلام قبول کر چکے تھے, اور ان کے بعد میں نے 6 نمبر پر میں نے اسلام قبول کیا. یہ حضرت عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. بڑے ان کو علم کا بہت شوق تھا اور وہ بڑے عالم تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت محبوب ساتھی اور عاشق رسول تھے. یہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ افقہ فی الدین, دین کے اندر میں بہت زیادہ سمجھ رکھنے والے اور بہت بڑے سمجھدار تھے اور تفسیر میں بڑے ماہر تھے. اللہ نے ان کو بہت علم سے نوازا تھا. جب ان کی آخری حالت ہوئی بیماری کے ایام کے اندر میں موت سے پہلے پہلے, تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں ان کا انتقال ہوا. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے تو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان سے پوچھا, فرمایا کس چیز کی شکایت ہے؟ فرمایا گناہ بہت ہے. اللہ اکبر. فرمایا گناہ ہے؟ فرمایا کیا خواہش ہے؟ فرمایا اللہ کی رحمت کی خواہش ہے, اللہ کی رحمت کی. پھر حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں آپ کے وظیفے میں سے
कुछ रकम मैं जारी कर दूँ। फरमाया मुझे इसकी ज़रूरत नहीं है। फरमाया आपको ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपके दुनिया से रुखसत होने के बाद आपकी बच्चियों को वो काम आएगी। फरमाया क्या तुम मेरी बच्चियों के बारे में मोहताजगी का तुम्हें अंदेशा है? फरमाया मैंने अपनी बच्ची को सूरतुल वाकिया याद करा दी है, वो कभी उनके ऊपर फ़क्र व फाका नहीं आएगा। हज़रत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मन क़रा अल वाकिया, जिसने सूरह वाकिया पढ़ी, कुल लैलतिन, हर रात, फरमाया लम तुसिबहु फाका, उसको कभी फाका नहीं पहुँचेगा। फरमाया मैंने अपनी बच्चियों को ये सूरत याद करा दी है, फरमाया वो रोज़ाना रात को इसको पढ़ती रहेगी, उसके ऊपर मुझे कोई फ़क्र व फाका का अंदेशा नहीं है। ये अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े आशिक थे। और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु भी फरमाते थे कि अब्दुल्लाह इब्ने मसूद से इल्म हासिल करते रहो, इतने ज़बरदस्त सहाबी है। तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद ये रिवायत नकल कर रहे हैं कि قال كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي نبيا من الأنبياء صلوات الله وسلامه عليهم ضربه قومه فأدموه وهو يمسح الدم عن وجهه وهو يقول اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون। عبداللہ ابن مسعود فرماتے ہیں کہ كأني أنظر, میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ رہا ہوں कि आप अंबिया में से एक नबी का वाकया बयान करते हुए मैंने अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि उनकी उम्मत ने, उनकी कौम ने उस नबी को इतना मारा, फरमाया उनके चेहरे से खून बहने लगे और वो नबी अपने चेहरे से खून पूछ रहे थे और ये कह रहे थे अल्लाहुम्म अग़फिर लि कौमी फ़इन्नहुम ला यालमून, अल्लाह मेरी कौम की बख्शिश फरमा, अल्लाह मेरी कौम को हिदायत अता फरमा, वो नहीं जानती। अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं कअन्नी अंज़ुरु, वह मैं इस वक्त भी उस वाकये को देख रहा हूँ, उस मंज़र को देख रहा हूँ, एक बहुत सालों पहले कोई वाकया पेश आया हो और उसके बाद उसको बयान किया जा रहा हो, तो वो यूँ कह रहा है कि आज भी मेरी आंखों के सामने मुझे नज़र आ रहा है, हालांकि कई सालों पहले पेश आया था, लेकिन जब बयान करते तो कहा आज भी मैं अपनी आंखों से देख रहा हूं। तो अब्दुल्लाह इब्ने मसूद फरमाते हैं कि जिस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बयान फरमाया के कौम ने अपने नबी को इस कदर मारा उनके उनके रुखसार मुबारक से खून बहने लगे, जब अल्लाह के रसूल बयान कर रहे थे तो वो मंज़र मेरी आंखों के सामने आज भी ऐसा है, वह मैं देख रहा हूँ, बरसों कई सालों पहले का वाक्य बयान करें कि आज भी मैं देख रहा हूँ, तो उसको बयान कर रहे हैं। अब ये कौन से नबी है कि उनकी कौम को, उनकी कौम ने अपने नबी को इस कदर मारा? फरमाया उसके बारे में मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि हो सकता है कि खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक हो, आपकी बाबरकत ज़ात हो, इसलिए कि ताइफ वालों ने आपको बहुत मारा था, ताइफ वालों ने बहुत आपको मारा था, आप खून में बिल्कुल लोटपोट हो चुके थे। उसके बाद कुछ मुहद्दिसीन फरमाते हैं कि आप अलैहिस्सलाम ही हैं, गज़वे उहद के मौके के ऊपर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुफ्फारे मक्का ने आपको इतना मारा था, इतना मारा था कि आपके पूरे बदन को, आपके चेहरे को ज़ख्मी कर दिया था, आप खून के अंदर में बिल्कुल लोटपोट हो चुके थे, यहाँ तक कि आपका दंडाने मुबारक, आपका दान मुबारक भी शहीद हो गया था। उस वक्त कुछ सहाबा ने, कुछ लोगों ने यह अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल अब तो आप उनके लिए बद्दुआ कर दे, अब तो आप उनके लिए बद्दुआ कर दे कि वो हलाक हो जाए। उस वक्त नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाहुम्म अग़फिर लि कौमी फ़इन्नहुम ला यालमून, कि अल्लाह मेरी कौम को हिदायत अता फरमा, उनकी बख्शिश फरमा, वो नहीं जानते। लेकिन कुछ मुहद्दिसीन यूँ फरमाते हैं कि इससे हज़रत नूह अला नबीना अलैहिस्सलाम है, इसलिए कि उनकी कौम ने भी आपको बहुत मारा था, बहुत मारा था, साढ़े 900 साल तक आपने कौम के अंदर में तबलीग करते रहे और आपने उनकी पिताई की, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की पिताई करते रहे, मारते रहे। जब हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उनके अंदर में तबलीग करने जाते थे तो फरमाया कैसी बहकी बहकी बातें करते हैं। जब उनके ऊपर हालात आए, नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने कश्ती बनाने का हुक्म फरमाया कि नूह आप कश्ती बनाइए, तो उस वक्त जब आप कश्ती बना रहे थे तो उनकी कौम उनका मजाक कर रहे थे, उनके कौन हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का मजाक कर रहे थे कि अभी ना बारिश है, ना नदी के अंदर में पानी है, कुछ नहीं है, ये क्या अभी आपको ये काम सूझा है कि आप कश्ती बनाने बैठ गए, जिसका जिक्र कुरान करीम के 12वें पारे के पहले पाव पारे के अंदर में इनका पूरा जिक्र किया है कि नूह अलैहिस्सलाम को गोया उनकी कौम ने बहुत परेशान किया,
नूह अलैहिस्सलाम को उनकी कौम ने बहुत परेशान किया था, तो नूह अलैहिस्सलाम ने ये कहा था अल्लाहुम्मा ग़फिर लि क़ौमी फ़ इन्नहुम ला यअलमून। तो यहाँ सवाल होता है कि नूह अलैहिस्सलाम ने तो अपने कौम के खिलाफ बददुआ की थी, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दन व अंता खैरुल वारिस, ये अल्लाह रब्बी ला, कुरान करीम के 29वें पारे के अंदर में सूरह नूह के अंदर में वक़ाल नूह रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा, ये अल्लाह एक को भी ना छोड़ना, तमाम लोगों को गर्क कर दीजिए, यह है बददुआ। तो फिर आपने कैसे अपनी कौम के लिए दुआ फरमाई? फरमाई उस वक्त का वाकया है, तो आपने शुरू शुरू में जब आपको तकलीफ़ पहुंचाई जा रही थी तो उस वक्त आप कह रहे थे अल्लाहुम्मग़फिर ली क़ौमी फ़ इन्नहुम ला यअलमून। जब आपको मालूम हो गया कि अब ये ईमान लाने वाले नहीं हैं, उस वक्त आपने फिर उनके खिलाफ बददुआ फरमाई, रब्बी ला तज़र अलल अर्ज़ मिनल काफिरीन दय्यारा। यहाँ हमें बहुत बड़ा सबक मिला कि कुरान पढ़ाने वाले, तबलीग का काम करने वाले, हमारे उन सब के लिए यहाँ बहुत बड़ा सबक है कि हालात आते हैं, मुसीबत आती है, परेशानी आती है। याद रखो अम्बिया आला नबी अलैहिस्सलाम की सिफत है ये कि जो अल्लाह से जितना ज़्यादा करीब होगा, जितना मुकर्रब होगा, उन्हीं के ऊपर हालात आएंगे, उन्हीं के ऊपर हालात आएंगे। जो अल्लाह से जितना ज़्यादा करीब होगा उन्हीं का इम्तिहान लिया जाता है। सबसे ज़्यादा आजमाइश, सबसे ज़्यादा मुसीबतें अम्बिया अलैहिस्सलाम के ऊपर आई, उसके बाद जो जितना ज़्यादा करीब होगा उसके ऊपर इस कदर हालात आए, लिहाजा परेशानी आए, मुसीबत आए, तो उनको अपने सामने ये वाकया याद रखना चाहिए कि आप अलैहिस्सलाम के ऊपर कैसे हालात आए, अम्बिया आला नबी अलैहिस्सलाम के ऊपर कैसे हालात आए। जब जब भी आप अलैहिस्सलाम को कुफ्फार मक्का तकलीफ पहुँचाते थे, कुरान करीम के अंदर में है कि आप अलैहिस्सलाम को काहिन कहा गया, मजनून कहा गया, पागल कहा गया, क्या क्या कहा गया, आपको अस्सलाम अलैक कहा गया। कुरान करीम में है कि यहूदी जब आपको सलाम करते थे अस्सलाम अलैक कहते थे, गोया आप बर्बाद हो, आपके ऊपर हलाकत हो। जब हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने सुना कि ये बद्दुआ दे रहे हैं, तो अल्लाह के हजरत आयशा उनको उनके खिलाफ बराहना हो गई, गुस्से हो गए, तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आयशा ऐसा ना कहो, ऐसा ना करो। तो इस कदर आपको तकलीफ़ दी जा रही थी, लेकिन अल्लाह की तरफ से आपको जो हुक्म था वो क्या था? फ़स्बिर कमा सबर उलुल अज़्म मिनर रुसुली वला तस्तअजिल लहुम। ए मोहम्मद, आप सब्र कीजिए जैसे उलुल अज़्म पैगम्बरों ने सब्र किया। उलुल अज़्म पैगम्बर कौन है? जिनका जिक्र कुरान करीम के 21वें पारे में सूरतुल अहज़ाब के दूसरे सफ़े के ऊपर है कि वहाँ अल्लाह तबारक व तआला ने उलुल अज़्म हज़रत इब्राहिम अला नबी अलैहिस्सलाम, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम, हज़रत मूसा अला नबी अलैहिस्सलाम, हज़रत इब्राहिम, हज़रत मूसा, हज़रत नूह अलैहिस्सलाम और ख़ुद आप अलैहिस्सलाम कि जिनके ऊपर इस कदर हालात आए। तो आपको जगह जगह के ऊपर कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला ने आपको सब्र की ताकीद फरमाई कि हालात आए, मुसीबत आए, तो उसके ऊपर इंसान क्या करे? सब्र करे। सब्र के वक्त इंसान अल्लाह से सवाब की उम्मीद रखे, सब्र भी करे और सवाब की उम्मीद भी रखे, तो उसके गुनाह भी माफ़ हो जाते हैं। इंसान के पास आजमाइश आती है, परेशानी आती है, उसमें भी अल्लाह तबारक व तआला ने सब्र करने की ताकीद फरमाई। लिहाजा अल्लाह तबारक व तआला हमें इन कही सुनी बातों के ऊपर अमल करने वाले बनाए। अब यहाँ पर ये रिवायत बाबू सब्र के तहत लाए, इसलिए कि यहाँ नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब्र के मुतालिक लाए, इसलिए कि अम्बिया आला नबी अलैहिस्सलाम के अफ़आल भी उम्मत के लिए इत्तिबा है। अम्बिया अलैहिस्सलाम के अफ़आल ये उम्मत के लिए इत्तिबा है, इसलिए यहाँ इस रिवायत को लेकर आए कि हमें भी सब्र करना चाहिए और सब्र के तहत ये रिवायत लाए। अल्लाह तबारक व तआला हमें इन कही सुनी बातों के ऊपर अमल करने वाला बनाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली व सल्लिम अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व बारिक व सल्लिम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद सलातन तुनजीना बिहा मिन जमील अहवाल व आफात व तक़दीलना बिहा जमील हाजात व तुतहिरुना बिहा मिन जमील सय्यिआत व तरफ़ऊना बिहा इंदक अला दरजात व तुबल्लिगुना बिहा अक्सल गायात मिन जमील खैरात फिल हयात व बादल ममात इन्नक अला कुल्ली शैइन क़दीर। ए अल्लाह, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमा, ख़ताओं से दरगुज़र फरमा, सय्यिआत व हसनात से बदल फरमा।
अल्लाह ज़िंदगी की सारी बदामालियों को माफ़ फरमा, परेशानियों को ख़त्म फरमा, हमारे ऊपर अपना ख़ुसूसी फ़ज़ल फरमा, हमें अपनी रहमत ख़ासा में शामिल फरमा दीजिए। ए अल्लाह हमें इबादत में हलावत नसीब फरमा, तहज्जुद का सुरूर नसीब फरमा, नमाज में खुशू खुज़ू नसीब फरमा, अल्लाह तेरी मिठास वाला कुरान नसीब फरमा, अल्लाह तेरी मिठास वाला कुरान नसीब फरमा। ए अल्लाह हमसे राज़ी हो जाइए और हमें अपनी रज़ा वाली ज़िंदगी नसीब फरमा दीजिए। ए अल्लाह हिदायत अता फरमा और हिदायत देने के बाद गुमराही से हिफाजत फरमा। अल्लाह इज्जत अता फरमा और इज्जत देने के बाद ज़िल्लती और रुसवाई से हिफाजत फरमा। ए अल्लाह हमारी खोई हुई पूंजी को हमें दोबारा लौटा दीजिए। अल्लाह उम्मत के ऊपर जो हालात है इसको ख़त्म फरमा दीजिए, उम्मत की मदद फरमा, उम्मत की रहनुमाई फरमा। अल्लाह खुसूसन फ़लस्तीन गज़ा के मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाह इन ज़ालिमों को आप अपनी गिरफ्त में ले लीजिए। अल्लाह अपनी ज़मीन को इनके नापाक वजूद से पाक कर दीजिए। इन ज़ालिमों काबिस इन यहूदियों को ख़त्म फरमा दीजिए। अल्लाह जिनके ख़िलाफ़ आपने कुरान में कहा है कि इनको अपना दोस्त न बनाओ, ये तो अपने दोस्त है, वो तुम्हारे दोस्त नहीं हो सकते, वो तो तुम्हारे दुश्मन है। अल्लाह आपने उनके ऊपर लानत फरमाई है। ए मेरे अल्लाह इन मज़लूमीन की मदद फरमा, इन गज़ा और फ़लस्तीनी मुसलमानों की मदद फरमा। अल्लाह मासूम मासूम बच्चों, अल्लाह शहीद हो चुके हैं, अल्लाह हज़ारों की तादाद में मुसलमान शहीद हो चुके हैं। ए प्यारे अल्लाह खुले आसमान के छत के नीचे है, उनको ओढ़ने के लिए कुछ नहीं है, खाने के लिए कुछ नहीं है, पीने के लिए कुछ नहीं है। मौला सारी चीज़ें मुहैया फरमा। ए अल्लाह इनकी जान की इज्जत की आबरू की ईमान की हिफाजत फरमा। अल्लाह इनका जो नुकसान हुआ है रब करीम इनकी खोई हुई सारी चीज़ों को दोबारा इन्हें लौटा दीजिए। मेरा अल्लाह पहले से ज़्यादा अच्छी सूरत में इन्हें लौटा दीजिए, इन्हें कर दीजिए। अल्लाह वहाँ के हालात को दुरुस्त फरमा दीजिए। अल्लाह कई ऐसे बच्चे हैं जो पाँव से माजूर हो चुके हैं, हाथ से माजूर हो चुके हैं, अल्लाह उनकी दोनों टांगे ख़त्म हो चुकी हैं, लेकिन मेरे मौला अल्लाह मस्जिद अक्सा को बचाने के खातिर वो इस हालत में भी आवाज़ उठा रहे हैं। अल्लाह हमें ऐसा ईमान नसीब फरमा, अल्लाह आप हमें ऐसा ईमान अता फरमा दीजिए। अल्लाह तेरे हबीब ने फरमाया है कि कुर्ब क़यामत से पहले ईमान मुल्क शाम चले जाएगा, बहुत कम लोग ऐसे रह जाएंगे जिनके दिलों में ईमान होगा। अल्लाह उन लोगों में हमारा भी शुमार फरमा दीजिए। मौला बहुत कम लोग होंगे ईमान वाले, अल्लाह उस तादाद में हमारा भी शुमार फरमा दीजिए। ए अल्लाह इस्लाम का बोलबाला फरमा, इस्लाम का बोलबाला फरमा। ए मेरे अल्लाह हमारे तो हम तो अय्याशी के साथ घूम रहे हैं, खा रहे हैं, पी रहे हैं। मेरे अल्लाह हमारे कई अकाबिर ऐसे हैं जब से ये लड़ाई और जब से ये जंग चल रही है, अल्लाह उनके गले के नीचे तक लुकमा नहीं उतर रहा है और हम तो खा रहे हैं, सो रहे हैं, हमें तो उनका कोई एहसास ही नहीं हो रहा है। ए मेरा अल्लाह हमें हकीकी ईमान अता फरमा, हमें वो एहसास अता फरमा, उम्मत की फिक्र उम्मत का दर्द अता फरमा। अल्लाह इस मस्जिद को आबाद फरमा, इस मस्जिद को आबाद करने वालों को आबाद फरमा। अल्लाह ये तेरे जितने बंदे यहाँ बैठे हैं सबको कबूल फरमा, सबकी ज़रूरियात को अपने खजाने गैब से पूरी फरमा, हम सबकी कामिल मुकम्मल मगफिरत फरमा, हमारी नस्लों में उलमाए रब्बानीयीन पैदा फरमा, मुहद्दिसा पैदा फरमा, मुहद्दिसीन पैदा फरमा, मुफस्सिरीन और मुफस्सिरा पैदा फरमा। अल्लाह हमको मुबल्लिग बना दीजिए। अल्लाह दावत तबलीग मदारिस खानकाओं की हिफाजत फरमा। अल्लाह हमारी करीब बस्ती में अल्लाह अन करीब जो इज्तिमा आ रहा है अल्लाह उनको कामयाब फरमा। अल्लाह जितनी ज़रूरियात हो सारी ज़रूरतों को मुहैया फरमा। ए प्यारे अल्लाह अल्लाह पूरे आलम के लिए हिदायत का ज़रिया बना दीजिए, हम सब के लिए हिदायत का ज़रिया बना दीजिए। ए अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा, मरते दम तक इस्लाम पर ज़िंदा फरमा। अल्लाह आमाल सालिहा की तौफीक नसीब फरमा, हम सब से राज़ी हो जाइए और हम सब से राज़ी हो जाइए, हमें आप से राज़ी कर दीजिए। अल्लाह आप हमसे राज़ी हो जाइए। हमारी दुआओं को महज अपने फजल व करम से जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके तुफ़ील में कबूल फरमा। व सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क़िही मुहम्मदि व नूरि अर्शिही व अला आलिही व असहाबिही अजमईन बिरहमतिक या रहमान।